आखिर घर का पासवर्ड किसने बदल दिया है? आप इतनी जल्दी कैसे आ गई? हाँ, वो मुझे जल्दी छुट्टी मिल गई। और अरे तुम्हें घर अरे का पासवर्ड क्यों बदल दिया? ये लड़की कौन है? ये मेरी गर्लफ्रेंड है, प्लीज उसे कुछ मत कहिएगा, वो मुझे बहुत पसंद है। अब तुम कौन हो? ये घर मेरा है, तो जैसा मैं कहूँ वैसा ही करना। अब जल्दी से मेरे लिए खाना बनाओ, आज संडे है, चलो सभी जमकर पार्टी करो। अब ये क्या मुसीबत है? ये सब बंद करो, मुझे कल काम पर जाना है। ये घर मेरा है और मैं कुछ भी कर सकती हूँ। तुम्हें मेरा बाथरूम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, तुम्हें लेडी इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो ये मेरी बेटी का होने वाला घर है, ये तो बहुत बड़ा है, करीब 3-4 लाख का होगा। माँ, इसकी रेट करोड़ों में है। तुम जल्दी से हमारे लिए फल काट कर लाओ। तो वो तुम्हारी ननद है, इसमें तो बड़ी अकड़ है। शादी करते ही अपनी ननद को अपने घर भेज देना। मेरा भाई कॉल भी तो रिसीव नहीं कर रहा, इसे तो आज मैं घर से बाहर फेंक दूंगी। बहुत हो गई बकवास। तुमने अभी तक मेरे भाई से शादी नहीं की है, इसलिए अपने काम से काम रखो। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे ऐसा कह रही हो? रुक जाओ, तुम सब लड़ाई क्यों कर